Assalamu alaikum students. Today we will discuss year number 1 networks and communications topic types of physical transmission media. Students आज हम exercise question number 5 part number 1 explain different types of physical transmission media के remaining answer discuss करेंगे. इस question का half answer हमने previous lecture में discuss किया था related to twisted pair cable. आज हम remaining part discuss करेंगे coaxial cable and fiber optic cable. सबसे पहले है coaxial cable. A type of wire that consists of a center wire surrounded by insulation and shield of braided wire. Students, ये बेसिकली एक कोएक्सियल केबल है और कोएक्सियल केबल में सेंटर में एक वायर होती है और इस वायर के ऊपर इंसुलेटिंग मटेरियल की एक लेयर होती है। फिर उस लेयर के ऊपर एक ब्रेडेड वायर की शील्ड होती है। ब्रेड बेसिकली चुटिया है, तो चुटिया फॉर्म में जैसे कि ये नजर आ रहा है, इंसुलेटर के ऊपर ये ब्रेडेड शील्ड होती है। शील्ड बेसिकली प्रोटेक्टिव लेयर को कहते हैं। ये इसकी प्रोटेक्शन के लिए होती है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। द शील्ड मिनिमाइजेस द इलेक्ट्रिकल एंड रेडियो फ्रिक्वेंसी इंटरफेरेंस। ये सेंट्रल वायर है कोएक्सियल केबल की। इसके ऊपर ये इंसुलेटर की लेयर लगी होती है इसकी प्रोटेक्शन के लिए, और फिर इस इंसुलेटर के ऊपर एक ब्रेडेड वायर की शील्ड होती है। आप देख सकते हैं ये चुटिया की फॉर्म में है, ये शील्ड होती है। ये शील्ड इलेक्ट्रिकल और रेडियो फ्रिक्वेंसी इंटरफेरेंस से बचाती है। यानी कि एनवायरनमेंट में अगर कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल है या कोई रेडियो वेव सिग्नल है, तो ये शील्ड इस वायर को, इस सेंट्रल वायर को इससे बचाती है। आगे हम इसका यूज देख लेते हैं। Coaxial cabling is the primary type of cabling used by the cable television industry and is also widely used for computer networks. केबल टेलीविजन इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यही केबल यूज होती है। इसके अलावा अगर हम कंप्यूटर नेटवर्क्स की बात करें, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क्स की, स्मॉलर एरिया नेटवर्क्स की, तो उनमें भी यही केबल यूज होती है। Plastic jacket, insulator, and braided shield in coaxial cable ensure data transmission without interference from other cables. स्टूडेंट्स, ये सेंट्रल वायर है और इसी में डेटा ट्रैवल करता है। इस सेंट्रल वायर के ऊपर इंसुलेटिंग लेयर होती है। इंसुलेटर की एक तह होती है। इंसुलेटर बेसिकली वो मटेरियल्स होते हैं जिनमें से इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास ना कर सके। तो ये बेसिकली इसकी प्रोटेक्शन के लिए ऊपर इंसुलेटिंग लेयर होती है, ताकि इस डेटा को किसी भी किस्म का इलेक्ट्रिकल सिग्नल डिस्टर्ब ना कर सके। अभी हमने डिस्कस किया है इंसुलेटर के ऊपर ये शील्ड होती है ब्रेडेड वायर की। अब इसका काम क्या है कि एनवायरनमेंट में जो भी रेडियो वेव्स या इलेक्ट्रिकल वेव्स के सिग्नल हैं, वो इस वायर में डेटा को डिस्टर्ब ना कर सकेंगे, उससे बचाती है। इसके अलावा हमने यहाँ पे एक पॉइंट डिस्कस किया, प्लास्टिक जैकेट। इसके ऊपर एक प्लास्टिक जैकेट भी होती है, वो भी इसके एनवायरनमेंट से प्रोटेक्शन के लिए होती है। 3 चीजें हैं इसमें, इंसुलेटर, जैकेट और ब्रेडेड शील्ड। तो ये सेंट्रल कोर है जिसमें सारा का सारा डेटा ट्रैवल होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और फिगर है, ये सेंट्रल कोर है जिसमें से डेटा ट्रैवल होगा, और इसके ऊपर ये इंसुलेटर की लेयर लगी हुई है। उसके ऊपर आप देख सकते हैं प्रोटेक्शन के लिए है, और ये ब्रेडेड शील्ड है, ये बेसिकली इंटरफेरेंस से बचाएगी। इसके अलावा अगर हम कोएक्सियल केबल के कैरेक्टरिस्टिक्स डिस्कस करें, इट इज मोर एक्सपेंसिव देन स्टैंडर्ड टेलीफोन वायर। अगर हम स्टैंडर्ड टेलीफोन वायर की बात करें तो इसके मुकाबले में ये महंगी है। इसके अलावा अगर हम इसे ट्विस्टेड पेयर केबल से कंपेयर करें तो इसके मुकाबले में भी ये एक्सपेंसिव है। इट इज मच एट रिस्क ऑफ इंटरफेरेंस देन ट्विस्टेड पेयर केबल। ट्विस्टेड पेयर केबल के केस में हमने डिस्कस किया था कि हर एक पॉइंट पे ट्विस्ट है, हर एक पॉइंट पे एक बल है। इसकी वजह से अगर डेटा की डायरेक्शन चेंज भी होती है तो उस बल की वजह से डेटा वायर के अंदर ही रहेगा। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास सेंटर में एक कोर है, ये स्ट्रेट कोर है, और इस कोर में डेटा लॉस के चांसेस ज्यादा है। इट्स डेटा ट्रांसफर रेट इज हायर देन ट्विस्टेड पेयर केबल। इसका डेटा ट्रांसफर रेट हायर है, यानी कि पर सेकेंड या पर यूनिट टाइम ये ज्यादा डेटा ट्रांसफर कर सकती है। इट इज इजी टू इंस्टॉल, इसको यूज करना आसान है, इसको नेटवर्क्स में कनेक्ट करना भी आसान है। इसके पार्ट्स दोबारा देख लेते हैं। इसमें एक सेंट्रल कोर है जिसमें डेटा ट्रैवल करेगा। उसके ऊपर इंसुलेटर की एक लेयर है। इंसुलेटिंग मटेरियल आपने पढ़ा होगा साइंस में, ऐसा मटेरियल होता है जिसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं कर सकती। तो ये बेसिकली इसकी इलेक्ट्रिसिटी से प्रोटेक्शन के लिए होती है। उसके ऊपर हम अभी डिस्कस कर चुके हैं, प्लास्टिक जैकेट होती है, वो भी इसकी प्रोटेक्शन के लिए होती है। फिर उसके ऊपर एक ब्रेड होती है, वो बेसिकली एक प्रोटेक्टिव लेयर के तौर पे काम करती है। वायर की ब्रेड है, और ये ब्रेड इस वायर में जो डेटा ट्रैवल करे उसको बचाती है एनवायरनमेंट के दूसरे सिग्नल से। अब डिस्कस करते हैं फाइबर ऑप्टिक केबल। फाइबर ऑप्टिक इज अ टाइप ऑफ केबल दैट यूजेस ग्लास और प्लास्टिक थ्रेड्स टू ट्रांसमिट डेटा। अभी हमने डिस्कस किया है कोएक्सियल केबल में भी और ट्विस्टेड पेयर केबल में भी। ट्विस्टेड पेयर केबल में ट्विस्ट होते हैं, दो वायर्स होते हैं, एक दूसरे के ऊपर उनके बल होते हैं।
इसी तरह से अगर हम कोएक्सियल केबल देखें तो कोएक्सियल केबल में सेंट्रल कोर है और उसके ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर्स हैं काफ़ी, उसमें डेटा ट्रैवल होता है। लेकिन फाइबर ऑप्टिक केबल इन सबसे डिफरेंट है। फाइबर ऑप्टिक केबल में ग्लास या प्लास्टिक थ्रेड्स यूज़ होते हैं। यानी उसमें हमने डिस्कस किया था मेटल यूज़ हो रही है, यहाँ पे ग्लास और प्लास्टिक थ्रेड्स है, जो कि डेटा ट्रांसफर करने के लिए यूज़ होती है। अगर इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करें, इट कंसिस्ट ऑफ अ बंडल ऑफ ग्लास थ्रेड्स ईच ऑफ व्हिच इज केपेबल ऑफ ट्रांसमिटिंग मैसेजेस इन द फॉर्म ऑफ लाइट वेव्स। पहली बात ये कि फाइबर ऑप्टिक केबल में डेटा लाइट वेव्स की फॉर्म में ट्रैवल करता है। यानी हम ये नहीं कह सकते कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल होगा या कोई और रेडियो वेव सिग्नल होगा। ये लाइट वेव्स की फॉर्म में ट्रैवल करता है। ये बेसिकली होती है विजिबल लाइट, यानी वो लाइट जिसे हम देख सकते हैं, जो स्पेक्ट्रम में हमारी देखने वाली रेंज की लाइट है। इसके अलावा अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन देखें फर्दर, तो उसमें बहुत ज़्यादा थ्रेड्स को मिला के एक बंडल बनाया जाता है और इस बंडल में से डेटा ट्रैवल करता है, यानी कि हर एक थ्रेड में डेटा ट्रैवल करेगा। एज अ होल जब बंडल्स को मिला के एक केबल बनेगी तो उसमें हम ज़ाहिरी तौर पे कह सकते हैं कि ज़्यादा डेटा ट्रैवल करेगा। फाइबर ऑप्टिक केबल कंसिस्ट ऑफ अ सेंट्रल ग्लास कोर सराउंडेड बाय सेवरल लेयर्स ऑफ प्रोटेक्टिव मटेरियल्स सच एज क्लैडिंग एंड बफर कोटिंग। ये बेसिकली प्लास्टिक या ग्लास के थ्रेड्स हैं और इन थ्रेड्स में से डेटा ट्रांसफर होता है। फाइबर ऑप्टिक केबल में इन थ्रेड्स का बंडल यूज होता है और इस बंडल में से डेटा ट्रांसफर होता है। अब जाहिर है ज़्यादा बंडल है तो डेटा भी ज़्यादा ट्रांसफर होगा। दैट्स वाई फाइबर ऑप्टिक केबल का डेटा ट्रांसफर रेट एज कम्पेयर टू ट्विस्टेड पेयर केबल और कोएक्सियल केबल ज़्यादा है। अगर फर्दर फाइबर ऑप्टिक केबल की बात करें तो फाइबर ऑप्टिक केबल के अराउंड भी प्रोटेक्टिव लेयर होती है, जैसे क्लैडिंग होती है और बफर कोटिंग होती है। क्लैडिंग बेसिकली इसके ऊपर जिस तरह से कोएक्सियल केबल के ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर है, इसी तरह से क्लैडिंग भी एक प्रोटेक्टिव लेयर है, जो कि इसके सिग्नल को एनवायरनमेंट की किसी भी किस्म की डिस्टर्बेंस से बचाती है। इस तरह से अगर हम बफर कोटिंग की बात करें तो बफर कोटिंग भी इसी रेंज में आती है कि एनवायरनमेंट में कोई भी साउंड सिग्नल है या कोई ऐसा इलेक्ट्रिकल सिग्नल है तो वो इसको डिस्टर्ब ना कर सके। क्लैडिंग और बफर कोटिंग बेसिकली एज अ होल हम कह सकते हैं कि एनवायरनमेंट में जितने भी सिग्नल्स हैं उनसे बचाने के लिए कि वो फाइबर ऑप्टिक केबल में ट्रैवल करने वाले डेटा को डिस्टर्ब ना करे, तो हम ये प्रोटेक्टिव लेयर्स यूज करते हैं। आगे हम फाइबर ऑप्टिक केबल के कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं। इट इज मोर एक्सपेंसिव एज कम्पेयर टू अदर केबल्स। ये एक्सपेंसिव है एज कम्पेयर टू अदर केबल्स, यानी कि ट्विस्टेड पेयर केबल और कोएक्सियल केबल। इट इज डिफिकल्ट टू इंस्टॉल। जाहिर है बंडल्स हैं, इनको इंस्टॉल करना डिफिकल्ट है। द डेटा ट्रांसफर रेट ऑफ फाइबर ऑप्टिक केबल इज द हाईएस्ट। अगर डेटा ट्रांसफर रेट की बात करें तो इसका डेटा ट्रांसफर रेट एज कम्पेयर टू अदर केबल्स बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसमें बंडल्स है और हर एक थ्रेड में से डेटा ट्रांसफर होता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करें तो आज हमने एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 4 पार्ट नंबर 1 पार्ट नंबर डी डिस्कस किया है। डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स। इसका डी पार्ट है फाइबर ऑप्टिक केबल। तो अभी जो हमने फाइबर ऑप्टिक केबल को डिस्कस किया इसमें क्वेश्चन नंबर 4 पार्ट 1 पार्ट डी का आंसर भी कवर हो रहा है, तो आप ये मार्क कर लिस्ट हमने डिस्कस कर दिया है। फाइबर ऑप्टिक केबल नीचे दिखाया गया है, ये बेसिकली ये इतना डेफिनेशन में आएगा, तो आप इसको मार्क कर लीजिएगा। डिस्कस हम इसे कर चुके हैं कि इसमें ग्लास या प्लास्टिक थ्रेड्स यूज होते हैं, उनका एक बंडल कंबाइन किया जाता है, उस बंडल में डेटा ट्रैवल करता है और डेटा किस फॉर्म में होता है, लाइट वेव्स की फॉर्म में होता है। तो आज हमने एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 5 पार्ट नंबर 1 कंप्लीट कर लिया है। इसके अलावा हमने एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 4 पार्ट 1 पार्ट डी यानी कि फाइबर ऑप्टिक केबल की डेफिनेशन में डिस्कस कर ली है। फ्रेंड्स आपने इन टॉपिक्स को अच्छी तरह से याद करना है। ये टॉपिक जो अभी हमने डिस्कस किया है क्वेश्चन नंबर 4 फाइबर ऑप्टिक केबल की डेफिनेशन से रिलेटेड, ये डेफिनेशन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो लॉन्ग क्वेश्चन हमने कंप्लीट किया है वो लॉन्ग क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इसे अच्छी तरह से याद करना है। गुड लक, अल्लाह हाफिज।